दोस्तों, हिंदुस्तान के हर घर में ये बर्तन साफ करने का हरे कलर का साबुन तो होता ही है, लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर ये फैक्ट्री में बनता कैसे है? तो सबसे पहले मशीन के अंदर ये 3-4 तरह का सोडियम वाला पाउडर डालेगा और ये पाउडर हर कंपनी के साबुन में डलता है ताकि वो कीटाणु और बैक्टीरिया को निकाल सके। और उसके बाद साबुन के अंदर रंगत लाने के लिए हरे कलर का पाउडर डालेगा और उसके बाद मशीन में डलेगा ये लिक्विड सेलेसियम। ये बर्तन को एकदम चमका देता है। फाइनली आखिर में साबुन को खुशबूदार बनाने के लिए उसमें डलेगा ये नींबू का रस। रुक जा बच्चे, ये लड़की बहुत मेहनत कर रही है, तो अभी इसकी वीडियो को लाइक करो। मैं तुम्हारी सारी दुख दूर कर दूंगी, ये मेरी वचन है। और मशीन से सारा साबुन का पेस्ट निकालने के बाद उसे कटिंग के लिए भेज दिया जाता है। कटिंग के बाद उसकी पैकिंग होती है और यहाँ पे हमारा साबुन तैयार।